से देखो, इसका मैंने खोल दिया है, तीनों भी स्पार्क प्लग खोल दिया है और तीनों भी कॉइल भी यहाँ पे रख दी, इग्निशन कॉइल 1 2 3। और ये तीसरा नंबर का देखिए, मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए इसका कैसा हो रहा है। ये देखिए अंदर जा रहा है, ये बाहर आ रहा है, ये अंदर जा रहा है, ये बाहर आ रहा है। ये एक्चुअली क्या हो गया, ये टूट गया है। इसको मैं आपको दिखाता हूँ। क्लियरली नहीं दिख रहा है, ये क्या भी दिख रहा है फ्रेंड। ये देखिए ये अंदर जा रहा है, अगर इसको मैं मारता हूँ तो ये देखिए पूरा ये बाहर आ रहा है, टच हो रहा है इसका मुँह। तो स्पार्क प्लग का प्रॉब्लम आया। ये गाड़ी का सीएनजी है, आपको दिखा दूँ, नेक्सॉन सीएनजी। ये 2 रेल है, एक पेट्रोल का एक सीएनजी का रेल। ये देखिए ये, और ये बाकी के भी प्लग फ्रेंड्स ज़्यादा करके ऊपर से डाल देते तो इसका गैप चिपक जाता है। गैप चेक करना है प्लग सही है क्या। तो इसका मिसफायरिंग बता रहा था सिलेंडर नंबर 1। तो ये देखिए मैंने ऐसा रखा है तीनों का भी, 1 नंबर 2 नंबर 3 नंबर, सॉरी मतलब यहाँ से आएगा क्योंकि ये साइड से है ना, 1 नंबर 2 नंबर 3 नंबर। तो ये 1 नंबर का स्पार्क प्लग डालना पड़ेगा, वारंटी में चेंज होएगा तो हम लोग चेंज कर देंगे। फिर इसके बाद एरर डिलीट करके देखेंगे, हमारा प्रॉब्लम चला जाएगा। मिसफायरिंग का प्रॉब्लम आ रहा है तो आपको सबसे पहला प्लग चेक कीजिए, प्लग का ज़्यादा प्रॉब्लम आता है नेक्सॉन सीएनजी में। ये नया स्पार्क प्लग का प्राइस है और ये वारंटी में हो रहा है। हम लोग इसको चेंज कर रहे हैं। देखिए ये नया वाला है, ये जूने प्लग है, ये नया है, ये हम लोग चेंज कर रहे हैं। तो नया ये प्लग है फ्रेंड्स, ये फिटिंग करना है हमको, ये जोड़ के लेंगे फटाफट। तीनों भी चेंज करना है फ्रेंड्स। ऊपर से डालने के टाइम ध्यान से, क्योंकि बहुत से बार वही दब जाता है। ये मेरे पास प्लग पाना है नैनो का, उससे बिठा रहा हूँ, ये देखिए। लेकिन आप लोग के पास अगर नहीं है तो 16 का प्लग पाना स्पेशल वाला यूज़ करना, और सब प्रॉपर छोड़ना है फ्रेंड्स, और एकदम प्यार से बिठाना है। क्योंकि क्या हो जाता है, वो दबने के बाद प्लग वापस प्रॉब्लम चालू हो जाएगा। नहीं तो आप बोलेंगे पहले 1 नंबर हो रहा था, अभी 2 नंबर सिलेंडर मिस हो रहा है। ऐसा नहीं होना चाहिए। ये तीनों इग्निटर है, ये तीनों इग्निटर बिठा के लेंगे स्टेप बाय स्टेप 1 1। इसको भी देख लेना फ्रेंड्स, कोई डैमेज तो नहीं है, क्योंकि क्या है नया नया पार्ट भी कभी कभी डैमेज हो जाते हैं। और डैमेज रहेंगे तो आपको फ़ोटो वीडियो लेना है, तो वो वारंटी में रिप्लेस हो जाता है। ये अभी ये दूसरा नंबर का है, पहला नंबर का वो हो गया। फ्रेंड्स इसको 10 के बोल्ट आते हैं, तो फिटिंग करके लेना है। और याद रखना फ्रेंड्स, नेक्सॉन सीएनजी जो है उसमें ईसीओ का अपडेशन आ रहा है। तो आपका अगर स्कैनिंग करके लेते हो तो उसमें अपडेशन चेक करना। उसमें अगर 03 आ रहा है तो मतलब हार्डवेयर, तो उसका 04 करके अपडेशन करके लेना है, क्योंकि बहुत से गाड़ी में आ रहा है, कोई कोई गाड़ी में। आपको ये ध्यान देना है। अपडेशन करके लेने के बाद चेक इंजन लगना बंद हो जाएगा, क्योंकि बहुत से बार चेक इंजन लग जाता है अपडेशन की वजह से। तो वो आपको जिस एडवाइज़र के पास आप जाएंगे वो तो आपको बता देंगे कि आपका गाड़ी में अपडेशन है, या आपको कॉल भी आ सकता है। स्विच ऑन करके देखते हैं और ऐटो स्कैन करके देखेंगे। ऐटो स्कैन करके पहले पता चलेगा, क्योंकि पहले एरर हमने क्लियर नहीं किया था। एरर वैसे ही उसके अंदर कंफर्म आ रहा था। तो ये देखिए 6 एरर अभी भी बता रहा है EMS में। ये देखिए सिलेंडर 1 मिसफायरिंग डिटेक्शन, और मिसफायरिंग सिलेंडर डिटेक्शन आ रहा है, और ऊपर भी आ रहा है 1 नंबर पर रैंडम मल्टीप्लाई सिलेंडर। तो हम लोग इसको क्लियर करके लेते हैं, क्लियर ऑल करने का। और स्क्रीनशॉट लेना याद से, क्योंकि मैंने लिया है। वापस आपको नहीं मिलेगा, कोड बिड आपको सर्च करना है या शो करना है किसी को, तो वापस से ऐटो स्कैन करके लेंगे। देखिए अभी सब 00 हो गया, क्योंकि सब मेमोराइज में थे। तो अभी हम लोग चाबी बंद करके पावर लेस देंगे। स्विच बंद करके दरवाज़ा खोल के वापस लगाना है। चाबी है तो चाबी वाला है, चाबी निकल के लगाना है। अभी स्टार्टर मार के देखते हैं। अभी
ये देखिए चेक इंजन चला गया। पहला चेक इंजन लग रहा था और रनिंग में ब्लिंकिंग कर रहा था। अभी रेस करने पर भी कुछ नहीं आ रहा है और एरर भी 0 आ रहा है। देखिए एरर में कुछ प्रॉब्लम नहीं आ रहा है। अभी इसको ट्रायल मारेंगे थोड़ा 10-12 किलोमीटर, वापस रनिंग में आता है क्या। कस्टमर के साथ में है। अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो फ्रेंड मेरे चैनल को, और इंस्टाग्राम पर मेरे को फॉलो करो। और फ्रेंड जो भी कमेंट आपका कमेंट करना, मैं कमेंट का रिप्लाई देने की कोशिश कर रहा हूँ। आप लोग अच्छे कमेंट देते कि आप लोग का बहुत सा प्रॉब्लम सॉल्व हो गए ले, तो उसके लिए भी मैं थैंक यू मानता हूँ फ्रेंड्स कि मेरे नॉलेज से आपको कुछ काम आए, तो इससे क्या प्रॉब्लम है मेरे वीडियो शेयर करने के लिए। तो फ्रेंड्स थैंक यू आपका सपोर्ट के लिए। ऐसे वीडियो बने रहना और वीडियो पूरा देखना फ्रेंड्स। बनता तो आप डबल देखना फ्रेंड्स। मिलते हैं अभी अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।